1 मिनट। अरे इधर हो जी। हाँ बोला ना मेरे को नहीं लगती बोले। बोलो। अस्सलाम वालेकुम गाइस, देख सकते हैं बहुत दिनों बाद आज एक कटा लग गया दोस्तों। इंशाल्लाह निकालेंगे, बताएंगे इंशाल्लाह। ढूंढिए अपने। पूरी मट्ठी हिला दे रही साली नीचे की। बहुत ताकतवर दिखता है, ऐसा कि दांत तोड़े तक खतरा को लगता है इन्हें। छोड़ो ना को दांत पूरा गड़ गया है। तो वो लियो ना। ऐसा भाग गया उन्हें, लगता है बोलिया नहीं मैं हाँ पीछे बोल के। इतना मैं क्या निकाल सकता हूँ उसको, ऐसा मिली था। ऐसा समझ निकालने है। हम्म। नहीं ये तो हाथा खड़िया थे तुम्हारे। पानी का बताओ। हाँ बता रहा, पानी का निकल दो। पूरा बता रहा हूँ। इधर इधर दो तरफ पानी। हम्म। माँ तेरी माँ। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, सही है जी। हाँ नको छोड़ो। देख सकते हैं, अस्सलाम वालेकुम गाइस, देख सकते हैं
माशाल्लाह बहुत दिनों बाद आज एक कटला लग गया दोस्तों। रहता मिनिमम 10-12 किलो रहता दोस्तों। बहुत देर सताया दोस्तों आने के लिए। माशाल्लाह आखिर को आ गया।